सब्सक्राइब कीजिए स्टुडेंट पॉइंट एकडेमी चानल को और बेल आइकउन को दबाइए स्टुडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए लुडे खल्सक्राइब के लिए ही जियो तुरेंट, I am Shandesar who welcome you to Student Point Academy. In this video, we are going to learn a lesson of English from 5th Standard i.e. lesson number 5 i.e. Poem. written by Evelyn Sten the poet is Evelyn Sten and the title of the poem is bird bath bird bath bird मतलब चिडिया और बात मतलब नहाना नहाना बात मतलब नहाना चिडिया नहा रही है हम ऐसा कहेंगे उसके उपर यह पोयम है the picture is being given here there is something in which the birds are taking bath so here we start the poem in our garden we have made such a pretty little pool lined with pebbles neatly laid filled with water clean and cooked so first stanza of this poem in our garden हमारे बगीचे में garden मतलब बगीचा we have made हमने बनाया है such a pretty little pool pretty मतलब प्यारा pretty little pool एक छोटा सा pool बनाया है lined with pebbles lined with मतलब lined मतलब लकीर पीबल्स पीबल्स मतलब होता है conquered वो छोटे छोटे आते हैं न stones white color के something yellowish type तो वैसे decorative stones neatly laid properly उसको arrange किया गया है वो आप पिक्चर में देख सकते हैं पीबल्स white color के जो side में देए है वो पीबल्स और लाइन प्रॉपर्ली यहने प्रॉपर्ली उनका arrangement किया ऐसी नहीं फेका हुआ है filled with water clean and cool उस पूल में जो है पानी भरा है और वो कैसा clean है साफ है साफ है साफ है और cool है थंड़ा है अच्छा है second stanza when the sun shines warm and high robins cluster round its brink never one comes flying by but will flutter down to drink so second stanza when the sun shines जब दोपेर का समय होता है दिन का समय होता है और सूरज उपर होता है तो warm and high warm मतलब क्या होता है हलका सा गर्म temperature कैसे हो जाता है जोब शूरज होता है तो वातावरन गर्म हो जाता है उससे भी पानी हलका हलका गर्म लगने लगता है robins robins cluster cluster मतलब जूंड कही एक जगह पे अगर पानी है तो पक्षियों का जूंड आ जाता है cluster एक जगह पे जमा हो जाता है जैसे यह काफी सारे पक्षि एक साथ जमा हो गए वैसे rounded brink rounded brink कगार पर या तट पर यानि चारो तरफ किनारे पे आकर वो सब robins is the name of bird चीडिया का नाम है robin पक्षि और वो सब जूंड में आते हैं और किनारे किनारे बैट जाते हैं never one comes flying by कोई भी उड़के नहीं आता है but will flutter down to rain flutter मतलब उड़ना फड़ फड़ाना फड़ फड़ाते हुए नीचे आते हैं और पानी पीते हैं और फड़ फड़ाते हुए उड़ जाते हैं थर्ड साइंज भी विल सी then they splash and splash and splash spattering little showers bright all round till of the flash singing sweetly their delight then they splash splash मतलब भीगोना चप चप पानी में जब हम लोग डुपकी लगाते हैं तो आवा जाते हैं चपक चपक splash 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 spattering spattering मतलब तड़ तड़ात little showers bright showers मतलब बारिश मतलब जब पक्षी उड़ते हुए splatter करते हुए पानी में गिरते हैं तो आवा जाते हैं चपक चपक जब वह कोई भारी चीज पानी पे गिरती है तो पानी की बुंदे भी उपर उड़ती हैं तो that showers bright तो पानी उपर उड़ता है all round till of the flash पूरे पूल में all round मतलब पूरे गोल गोल till of the flash मुस्कान या सूजना पूरे चारो तरब पक्षय आ जाती है और एक के उपर गिरती रहती है और यह दृश्य हमें दिखाय देता है singing sweetly their delight ऐसा लगता है कि वो मजे से आनन ले रहे है गाने गा रहे है और पूल का पानी भी पी रहे है और उसका आनन मना रहे है delight मतलब होता है आनन या उनके चेहरे पर birds को खुशी दिखाय देती है उनसे वो express होता है so here we finish a short little poem इसे तरह हमारी एक छोटी सी poem finish होती है that is number 15 bird bath पक्षियों का या चिडियों का नहाना तो किस तरह से हमने देखाया हमारे आजूबाजू में अगर आपने observation किया होगा तो पंची ऐसे आती है पानी में पानी पीते हैं डुपकी लगाते हैं नहाते हैं और फिर उड़ जाते हैं तो they also love to take bath, they also enjoy उसी चीज़ को poet ने यहाँ पर express किया है आशा करतो आपको यह poem समझ में आई होगी और इसी तरह के videos देखने के लिए हमारे channel को like, share और subscribe करना ना भूले, मिलते हैं next video में, तब तक thank you कर दो